तो हेलो गाइस, हमारे पास आज है KDM की तरफ से आने वाली एक एयरफोन जिसका मॉडल नंबर है K220। करते हैं इसको अनबॉक्स, देखते हैं इसकी बिल्ड क्वालिटी वगैरह कैसी है, फिर आपको बताते हैं। जल्दी से इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। वायर की क्वालिटी बढ़िया है, वैसे प्राइस के हिसाब से आपको 150 तक मिल जाएगी इजीली मार्केट में। साउंड क्वालिटी भी बहुत ज़बरदस्त है। बेस वगैरह जो है इसका बहुत ही पंची बेस है। वो वायर की क्वालिटी भी ठीक है, लेंथ भी अच्छी है, और जैसे कॉलिंग वगैरह पे हम यूज़ करें तब भी बहुत बढ़िया एयरफोन है। आवाज़ वगैरह एकदम क्रिस्टल क्लियर जाती है अगले बंदे को। थैंक यू।